तो भाई ये है कबाड़ से 7 रुपए में लाया हुआ मिनी टॉर्च जो कि काम ही नहीं कर रहा है। इसका दोनों में से कोई भी लाइट ग्लो नहीं हो रहा है। तो चलो अब तो इसे खोलना ही पड़ेगा, उसके बाद ही तो पता चलेगा इसके अंदर आखिर प्रॉब्लम क्या है। ओ भाई ये क्या, इसके अंदर तो बैटरी ही नहीं है। आई थिंक इसके सर्किट बोर्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलो एक नई बैटरी लाते हैं और इसे फिट करते हैं। ओ भाई इसका बैटरी कनेक्ट करते ही एक लाइट ग्लो हो गया। चलो इसका हेडलाइट फ्रंट लाइट देखते हैं जलता है नहीं। तो भाई ये भी तो अच्छे तरीके से ग्लो हो चुका है। चलो अब क्या, अब तो सारा मसला हल हो गया। तो इसके बैटरी को सोल्डिंग करके इसमें फिट करते हैं। तो चलो लास्ट टाइम एक बार चेक कर लेते। तो भाई सब कुछ तो ठीक है। और आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो एक लाइक कर दे, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें इसी तरह की वीडियो के लिए। भाई हमारा टॉर्च तो बिल्कुल फिट फट रेडी हो चुका है। तो चलो इसे टेस्ट कर ले। तो भाई मस्त अपना ये रोशनी कर रहे हैं। देखिए इसका फ्रंट वाला भी अच्छा रोशनी कर रहा है और इसका मेन जो लैंप है वो भी भयानक रोशनी कर रहा है। दोबारा मिलते हैं इसी वीडियो।